और बैटरी टूट के लटका दिया है इस गांडू ने। बहुत बुरी तरीके से फंसाया है ट्रैक्टर को इसने। हमारे ज्ञानी, ये सब में बड़ा ज्ञानी, इसकी वजह से हुआ है जो भी 200 रुपए के चक्कर में ट्रैक्टर 200 रुपए के चक्कर में ये हमारे दर्शक लोग दीवाने हो रहे ये हैं। दर्शक 200 के चक्कर में पूरी ऐसे कर दी, ट्रैक्टर की 500 का तेल बढ़ गया इधर। सन्नी बोल रहे हैं बहुत बॉस! दिमाग खराब हो रहा बॉस! है। सन्नी 2 शब्द बोलिए, नहीं धो देंगे भी इसको तो। अरे बहुत बुरी बांस आ रही है ना, सड़ रही है इधर इधर के मोहल्ले में बहुत बुरी बात आ रही है भाई। ये क्या बता कैसे रहते लालू के लागती के है ये, थोड़े परिवार के कुछ सीन दिखाइए। लालू के परिवार के लोग है भाई, गैंगस्टर है, जॉइंट लाके ज्यादा ही पस्तो जा रही थी। सीधे कर दी। अरे टायर ही फ्री हो गया यार। तो फावड़े मंगाओ यार। तू जाऊन तू फावड़ो ले आओ ना, जा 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 न लड़ा, तुम्हारा नाम ले लीजिए, जा। खड़े चढ़े वो टाबलिंग घुमा दिया। हाँ अरे लोया का भाव बेच बाबे ले गया गाई। पाचन निकल जा तो यार। ये हमारे कैमरामैन लालू जी, ये देखो जेल में से छूटने के बाद ऐसे बेलदारी करनी पड़ती है गाइज। 2 शब्द क्या क्या करें आप जेल में, क्या क्या करें? अब तो कुछ नहीं, लिपट लगा के निकालना पड़ेगा। अच्छा अच्छा।